बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं ज़ुबैर बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि हम अपने शाख के बॉटम को बिल्कुल न्यू कैसा बना सकते हैं। दोस्तों, बफिंग के रिलेटेड मैंने पहले भी वीडियो बनाई हैं, आप लोग ज़रूर देखना। दोस्तों, ये मेरी वीडियो भी बफिंग के रिलेटेड है। तो दोस्तों, ये बफिंग का काम बहुत ज़रूरी होता है, आप बहुत ज़्यादा पैसे इससे कमा सकते हैं, इसलिए मैं आपके लिए नए तरीके ढूंढ के लाता रहता हूँ। तो दोस्तों, सान मशीन पे ब्रश लगाने के बाद हम इसको दोस्तों अच्छी तरह साफ़ कर लेंगे। दोस्तों, इस पे जो जो हम ऊपर लेकर लगा होता है दोस्तों, पहले जेन्युइन, तो वो लेकर भी रिमूव करना पड़ता है, जैसा कि आप देख रहे हैं। उसी लेकर पे दोस्तों ये डस्ट वगैरह सारी ऊपर जमा हो जाती है, जिसकी वजह से हमें रिमूव करना इसको ज़रूरी होता है। तो दोस्तों, हम अच्छी तरह इसको रिमूव करेंगे। रिमूव करने के बाद दोस्तों हम एब्रेसिव डिस्क से इससे साफ़ करेंगे, तो हमें अच्छी तरह इसको रिमूव डस्ट को कर लेते हैं। Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. All my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. तो दोस्तों, ये जो है हमने इसको अच्छी तरह रिमूव कर लिया। अब लगाएंगे हम एब्रेसिव डिस्क। तो दोस्तों, एब्रेसिव डिस्क भी आपने देख लिए पहले वीडियो में। अगर आपने मेरी वीडियो पहले नहीं देखी, मैंने सलेंसर वाशिंग के रिलेटेड भी, यानी कि सलेंसर को बफ़ करने के रिलेटेड भी वीडियो बनाई है अपने चैनल पे, और हब यानी कि व्हील ड्रम की बफिंग के लिए रिलेटेड भी वीडियो बनाई है। आप विज़िट ज़रूर करना, क्योंकि वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल वीडियो रहेगी। तो इसी तरह दोस्तों, उस वीडियो के रिलेटेड ये वीडियो भी है दोस्तों, जो मैं बना रहा हूँ। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा, आपने विज़िट ज़रूर करना है। तो दोस्तों, इसको हमने अच्छी तरह यानी कि साफ़ कर लेना है एब्रेसिव डिस्क की मदद से, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि चमक हमारी आना शुरू हो चुकी है। तो दोस्तों, मैं कोशिश यही करता हूँ कि मैं आप भाइयों के लिए अच्छी से अच्छी फ़ायदे वाली वीडियो लाता रहूँ। तो ये वही उन्हीं में से एक वीडियो है जो मैं आपके लिए ला रहा हूँ। तो दोस्तों, आप ख़ुद भी एक सान मशीन लेकर अपनी दुकान पर, या जो भी हमारे मैकेनिक भाई ये वीडियो देख रहे हैं, वो अपना काम शुरू कर सकते हैं। तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है अगर किसी भाई को मेरी वीडियो पसंद आया और उसके रिलेटेड वो इससे फ़ायदा हासिल कर सके। तो दोस्तों, अब एब्रेसिव डिस्क लगाने के बाद हमने लगाना है दोस्तों इसके ऊपर बफ़। तो बफ़ लगाने के बाद दोस्तों हम लगाएंगे छोटी डिस्क, यानी कि बफ़ डिस्क छोटी वाइट कलर की। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक और बात भी बताना चाहता हूँ कि हम इसकी चमक तो इसके ऊपर ला लेंगे, लेकिन हमेशा के लिए महफूज करने के लिए हमें इस पर लेकर भी यूज़ करना पड़ेगा। तो लेकर मारना भी दोस्तों मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको सिखाऊंगा कि लेकर कैसे लगाते हैं और आप इसकी चमक को हमेशा के लिए महफूज कैसा कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये है छोटी डिस्क, जिसको वाइट छोटी डिस्क में बोल रहा था बफिंग वाली, ये वही डिस्क है दोस्तों। इसने अपना काम करना होता है चमक के लिए बहुत ज़्यादा, जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि चमक कितनी ज़्यादा आ रही है जहाँ जहाँ ये लगती जा रही है। तो दोस्तों, जो भी काम करना है मेहनत तो करनी पड़ती है, जितना आप मेहनत करते जाएंगे इंशाल्लाह ये उतनी ही चमक ज़्यादा लाता जाएगा। तो दोस्तों, ये जो मैं बफिंग आपको दिखा रहा हूँ, ये यानी कि सुन कलर में है। एक चमकदार होती है, चमकदार नहीं है, जैसा कि जेन्युइन मोटरसाइकिल में हुंडा इटलस वाले करके देते हैं, मैं आपको वो वाली बफिंग सिखा रहा हूँ। आगे दोस्तों मैं आपको इंशाल्लाह चमक के रिलेटेड भी वीडियो बना के दिखाऊंगा कि आप बिल्कुल शीशे की तरह जो चमकती है वो बफिंग कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों इंशाल्लाह आप मुझे इसी तरह सपोर्ट करते रहें। तो दोस्तों काइंडली मुझे जिस तरह आप यूट्यूब पे सपोर्ट करें,
इसी तरह टिकटॉक पे भी सपोर्ट करें और फेसबुक पेज पर लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, विज़िट आपने ज़रूर करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं फाइनली हमारा रिज़ल्ट ये है, हमारे शाख का रिज़ल्ट ये है दोस्तों, चौक मट्टी जिसको हम यानी कि कपड़े पे लगाएंगे और ये हमारा जो है बफ़ का बिल्कुल साफ़ कर देगी। तो चौक मट्टी के रिलेटेड भी मैं एक वीडियो बना दूंगा दोस्तों आपके लिए। तो इसी के साथ दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, दोस्तों के साथ शेयर भी करें, कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर दें ताकि मेरी रहनुमाई हो सके। जिस तरह आप बोलेंगे उसी तरह वीडियो में बनाता रहूँगा। तो चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसी के साथ अपने दोस्त ज़ुबैर को दे इजाज़त, मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।